आम गोटे गोटे अनुष्ठान कौन आपण मैंने जानते आम गोटे गोटे अनुष्ठान किभली आम अनुष्ठान जानती आपण कारण आमर वरदान प्रकृति पर बहुत अच्छी जिते बड़े आम प्रकृति बुलूचे प्रकृति हजि बुलूचे देखुचे केते सुंदर सुंदर घास केते सुंदर सुंदर पानी केते सुंदर सुंदर परिवेश ता सहित केते सुंदर सुंदर गछ सते जमी लगुच या कहीं गढ़ी देछि कौन ये सब किए गढ़ाई हाँ ये सब किए मनुष्यकृत ये सब प्राकृतिक मनुष्यर बुद्धि भी बहुत अधिक मनुष्य भी बहुत डेभलप से एक सुंदर प्रकृति गढ़ी उठी ना तार सुनामही देखा तो से भारी सुंदर दिशाई सुना परी मुह तार